हेलो एवरीवन, आई एम डॉक्टर सौरभ भारद्वाज। आज जो मैं एक मेडिसिन बताने वाला हूँ उसका नाम है बेलाडोना। कभी भी आपके गले में थ्रोट अटैक हो या गले में दर्द हो या गले ख़राब हो तो ये एक ऐसी मेडिसिन है जो कि एक्यूट केसेस में बहुत अच्छा इफ़ेक्ट करती है। तो ये बेलाडोना 30 है। गले रिलेटेड कोई भी ऐसी प्रॉब्लम हो तो एक बार बेलाडोना का ज़रूर उपयोग करें, और अगर कहीं भी रेडनेस है तो भी आप बेलाडोना ले सकते हैं। थैंक यू सो मच।